चंदा तू इतना प्यारा क्यों है, इस दुनिया से न्यारा क्यों है, करता मुझे इशारा क्यों है, संग संग मेरे चलता जाए, मुझको लगता तू मुस्काए। कभी तो खेले आंख मिचोले, बादलों के संग लेके टोले, छत पर चढ़कर देखा रोज, आधा है या है तू गोल। जब भी तू आता है ऐसे चमचमाता है, दूध की रोशनी में जैसे तू नहाता है। होके मैं देखूं तुझको हैरान, सबसे अलग है तेरी शान बान। बच्चों का तू चंदा मामा, लड़कियों की जान है, करवा चौथ ने बढ़ाया तेरा मान है। अपनी खूबसूरती पे करना ना अभिमान, भगवान से मिला है तुझे ये वरदान।